क्या दोस्तों आपने कोई ऐसा पत्थर देखा है जिसे बजाने पर ढोल की तरह आवाज़ आती है? तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग कंटिन्यू देखते रहिए। वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। टू एंड देखा गाइस, वो है ना, मतलब एकदम कमाल चीज। अगर सेम चीज में इस पत्थर पे करो, देखो होता है कुछ नहीं होता। यहाँ पर आप देखा गाइस, मतलब ये जो पत्थर है ना, इसी की ये खासियत है कि ये बजता है। देखो